ऐसे ढेर सारे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू मित्तल आपका स्वागत करती हूँ। गर्मियों में सबको कुल्फ़ी खाना बहुत पसंद आता है, तो आज हम बनाएंगे केसर पिस्ता कुल्फ़ी। यहाँ हमने लिया है हाफ लीटर मिल्क। ये फुल क्रीम मिल्क होना चाहिए। अब हम इसे अच्छे से बॉईल करेंगे। ये देखिए जी, दूध उबल गया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ पिंच ऑफ इलायची पाउडर, पिंच ऑफ केसर, 2 छोटे चम्मच क्रश बादाम, 2 छोटे चम्मच क्रश पिस्ता। और अब हम इसे फिर से बॉईल करेंगे 10 to 15 मिनट्स के लिए। तो जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता हम इसे पकाएंगे। आप इसको हाई फ्लेम पे भी रख सकते हैं और आप इसको सिम पे भी कुक कर सकते हैं। ये दूध उबल कर आधा हो जाएगा और ये गाढ़ा हो जाएगा, यानी इसमें बहुत अच्छे से मलाई आ जाएगी। कभी अगर दूध पतला हो, बाई चांस फुल क्रीम मिल्क नहीं मिले, तो यहाँ पर आप 2 बड़े चम्मच मिल्क मेड भी यूज कर सकते हैं। देखिए जी, इसका कितना अच्छा कलर आ गया है। अब ये बहुत अच्छी सी खुशबू के साथ इसे हम थोड़ा सा और बॉईल करेंगे ताकि थोड़ा और गाढ़ा हो जाए। ये देखिए जी, दूध गाढ़ा हो गया है, इसमें अच्छे से मलाई की परत आ गई है। इसे हम मिक्स करते रहेंगे और अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच शुगर। हमें शुगर को भी अभी 5 मिनट के लिए कुक करना है, क्योंकि अगर आप शुगर को अच्छे से कुक नहीं करेंगे तो इसमें क्रिस्टल्स आ जाएंगे। तो हमें शुगर के साथ अभी मिल्क को 5 मिनट तक हाई फ्लेम पे बॉईल करते रहना है। अब हमारा ये बिल्कुल कंप्लीट है। अब हम इसे ठंडा करेंगे। ये देखिए जी, बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब हम इसमें पोर कर लेते हैं ताकि ये बहुत ही कंफर्टेबल रहेगा। अभी हमने लिया ये कुल्फ़ी के मोल्ड। ये बहुत ही आराम से आपको मार्केट में मिल जाएंगे। अब हम इसे फिल करेंगे। हाफ लीटर में आपकी ये 4 कुल्फ़ी बन गई है। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो आप 1 लीटर मिल्क का बना लीजिएगा, इससे आपका पूरा ये कंप्लीट हो जाएगा। अब हमने इसके ऊपर इसकी लिड लगा देनी है। अब मैं इसे 8 से 10 घंटे के लिए फ्रीजर में रखती हूँ ताकि ये प्रॉपर सेट हो जाए। हमारी कुल्फ़ी को 10 घंटे हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हमारी कुल्फ़ी तैयार। आपको हमारी ये कुल्फ़ी पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।